इस बात को बहुत ध्यान से सुनना मेरे दोस्त, क्योंकि ऐसी सच्चाई बहुत मुश्किल से मिलती है। कभी गौर किया है, जब तुम छोटे थे और रात को डर कर रोते थे तो माँ ही थी जो तुम्हें सीने से लगाकर कहती थी, मैं हूँ ना, डरो मत। पर क्या कभी तुमने सोचा कि माँ जब डरती है तो उसका सहारा कौन बनता है? जब तुम स्कूल से आकर किताबें फेंक कर खेलने चले जाते थे, वही माँ चुपचाप तुम्हारी कॉपियाँ देखती थी, कहीं मेरा बच्चा पीछे तो नहीं रह रहा। लेकिन जब वही माँ थक कर बैठ जाती है तो कौन पूछता है, माँ आप ठीक हो? जब तुम्हें हल्का सा जुकाम हो जाए तो पूरी रात जगकर तुम्हारे सिर पर हाथ फेरती है। लेकिन जब माँ खुद बीमार होती है तो बस कह देती है, मुझे कुछ नहीं हुआ, मैं ठीक हूँ। और सबसे बड़ा सच ये है कि माँ कभी बूढ़ी नहीं होती, वो सिर्फ तुम्हें बड़ा करने में अपनी जीवन, अपनी खुशियाँ और अपनी इच्छाएं कुर्बान कर देती है। अगर आपको भी लगता है कि माँ सबसे बड़ी दौलत है तो कमेंट में लिखो, माँ अनमोल है। और माँ के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करो।